अस्सलामुअलैकुम जनाब, हमने ये पैनासोनिको पे काम शुरू किया हुआ है। सही है। लेकिन ये पड़े हुए हैं, वो पड़े हुए हैं, सारे पैनासोनिक के कार्ड रिपेयर हो रहे हैं। ये एक रिपेयर हो रहा है पैनासोनिक का, और ये वाला दो कार्ड हमने रिपेयर कर लिए हैं। ये देखें, ये इनर की मोटर चल रही है, ठीक है, और सही है। ये कंप्रेसर चल रहा है। इसको देखो, मैं फुल ताकत दी हुई है। ये आरपीएम बढ़ गए कंप्रेसर के। नहीं, वही वाला नंबर का जो है निकालो। सही है। को सब्सक्राइब करें, लाइक करें